हाय फ्रेंड्स, मैं हूं प्रणव और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बार चैंपियन। मैं प्रणव आप सभी को मेरा यूट्यूब चैनल बार चैंपियन से करता हूं बहुत बहुत स्वागत। तो फ्रेंड्स, आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे वो है गर्मी के ऊपर। अभी तो समर सीजन चल रहा है, तो बहुत गर्मी है हमारा वेस्ट बंगाल में। तो हमारा जो बारिश है वो बेवजह मर जा रहा है, मतलब कि कोई भी रीज़न नहीं है, लेकिन हमारा जो बारिश है वो एक्सपायर हो रहा है। कुछ समझने से पहले ही हमारा बारिश जो है एक्सपायर हो रहा है। तो उसका कोई सारा रीज़न मैंने कलेक्ट किया, मेरा जो एक्सपीरियंस है उससे मैंने कलेक्ट किया। तो उसके बारे में ही आज का वीडियो है। कृपया वीडियो को एंड तक देखिएगा, ये वीडियो आगे बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। इसमें काफ़ी सारा इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिलने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फिर से स्वागत है मेरा चैनल बार एम्पेयर से। मैं प्रणव, आप देख रहे हैं बार एम्पेयर। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने बोला था, आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे वो है समर के ऊपर। तो अभी बहुत गर्मी है, 40 डिग्री के आसपास गर्मी जो है बढ़ रहा है। तो बारिश के लिए बहुत ही हानिकारक है। हम कुछ स्टेप्स हमारे बारिश के लिए फॉलो करेंगे तो हमारा बारिश जो है अच्छा रहेगा, और जो बारिश का जो ये अचानक मरने का जो बीमारी है वो बंद हो सकता है। तो ये इसका कोई सारा रीज़न हो सकता है। तो मेरा जो एक्सपीरियंस है, मैं जो कलेक्ट किया उसके हिसाब से मैं बोलूँ तो एक तो हो सकता है, जितना गर्मी अभी है हमारा वेस्ट बंगाल या कलकत्ता या फिर आपका जो बारिश है, बारिश के आसपास जितना भी टेम्परेचर है, उतना टेम्परेचर जो बारिश के लिए जितना रेगुलर टेम्परेचर होना चाहिए उससे ज़्यादा है, इसलिए आपका बारिश एक्सपायर हो सकता है। और भी एक रीज़न हो सकता है, जो आपका जो बारिश है, अभी गर्मी में आप ब्रीडिंग ले रहे हैं तो ब्रीडिंग में भी आपका ये बीमार हो सकता है। तो कृपया जो जो सारे फ्रेंड्स अभी भी ब्रीडिंग ले रहे हो, मैं उन लोगों के लिए सजेशन दूंगा, आपका जो ब्रीडिंग है वो स्टॉप कर दो। आपका जो मट्टी बॉक्स वगैरह है वो ओपन करके रख दो, मतलब खोल के रख दीजिए। तो उससे ही आपका बारिश जो है अच्छा रहेगा, और आपका जो ये जो प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं आप लोग, ये नहीं होगा। तो और भी एक रीज़न हो सकता है, अभी जो गर्मी में अर्थ जो है डाइजेस्ट ठीक से नहीं कर पाता है, तो इसके लिए भी एक वजह हो सकता है। तो कई सारा रीजन हो सकता है। तो अभी हम बताएंगे इसका सॉल्यूशन क्या है। देखिए, पहले तो मैं एक सॉल्यूशन बता चुका हूँ। आप अगर बार्ड्स का ब्रीडिंग अभी भी ले रहे हैं तो वो ब्रीडिंग स्टॉप कर दीजिए, और आपका जो बार्ड्स का जो मटकी या फिर बॉक्स जो भी है वो आप खोल के रख दीजिए। इसमें आपका बार्ड जो है ठीक रह सकता है, मतलब कि अच्छा रह सकता है। उसके बाद आप अगर आपके बर्ड्स के लिए कोई भी मल्टीविटामिन या फिर कैल्शियम यूज कर रहे हैं, तो अभी विंटर सीजन कुछ दिन पहले गया, तो विंटर सीजन में हम जैसे प्रोवाइड करते हैं हमारे बर्ड्स को, मतलब कि हफ्ते में 2 दिन 3 दिन जो मल्टीविटामिन है वो और फिर जो कैल्शियम है वो देते हैं। उसी टाइप हम अगर समर के टाइम भी देंगे तो जो बर्ड्स है उनको लूज मोशन आ सकता है, डायरिया हो सकता है, सारा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। तो मैं तो कहूँगा अभी जो समर का सीजन में ये जो मेडिसिन वगैरह आप दे रहे हैं वो आप स्टॉप कर दीजिए। मैक्सिमम टू मैक्सिमम आप हफ्ते में 1 दिन जो मल्टीविटामिन यूज करते हैं वो A to Z हो या फिर वाइमेरल हो या फिर रिकोविड हो, कोई भी मल्टीविटामिन हो, 1 दिन ही आप दे सकते हैं तो काफ़ी रहेगा। और जो हर दिन जो आप पानी इशू कर रहे हैं, मतलब कि पानी प्रोवाइड कर रहे हैं आपके बर्ड्स के लिए, वो पानी आप बिल्कुल फ्रेश और ठंडे पानी देना है। और जो कोशिश करना है दोपहर के टाइम, मतलब कि नून के टाइम आपको एक बार चेंज कर देना है और एक बार फ्रेश पानी दे देना है, और शाम के टाइम जो है निकाल लेना है। तो दिन में कोशिश करें एक बार जो आपका जो बारिश का पानी है चेंज करने के लिए। अगर नहीं होगा तो आपसे आप ये कर सकते हैं, सुबह में जब पानी देंगे, अच्छा एक बड़ा बर्तन में पानी दे दीजिए जो कि पूरा दिन भर चलता रहेगा, और पानी जो है वो आसानी से गंदा नहीं होगा, खराब नहीं होगा। ऐसे भी करके आप अपने बर्ड्स को अच्छा रख सकते हैं। या उसके बाद जो है हीट स्ट्रोक भी बहुत होता है समर में, तो उसके लिए हम जो करना है, हमारे जो बर्ड्स केजेस है या फिर कॉलोनी है या फिर कोई भी सेटअप हो छोटा बड़ा, उसमें डायरेक्ट अगर सनलाइट पड़े तो ऐसा हो सकता है। बाद गर्मी की वजह से, ऐसे ही गर्मी है, उसके बाद जो सनलाइट डायरेक्ट पड़ेंगे तो हमारे जो बर्ड्स है वो वीक हो जाएगा और हीट स्ट्रोक ज़्यादा से ज़्यादा होगा। तो उसके लिए हमको ध्यान रखना होगा, हमारा जो बर्ड्स केजेस या कॉलोनी कोई भी हो, बर्ड सेटअप हो, और जो डायरेक्ट सनलाइट नहीं पड़ने देना है।
तो इसमें भी हीट स्ट्रोक कम हो सकता है। और गर्मी में ज़्यादा से ज़्यादा आपको जो खाने में देना है अपने बर्ड्स को, कोई भी जो सॉफ्ट फूड होता है या फिर एग फूड, वो बिल्कुल ही बंद कर देना है, क्योंकि गर्मी में डाइजेस्ट करने में बहुत प्रॉब्लम होता है। ये सब खाना देंगे तो बहुत ही लूज मोशन वगैरह होगा, बहुत ही प्रॉब्लम इशू होगा। तो कोशिश करें जो कांगनी दाना उसको देने के लिए, और उसके साथ ब्लैक सीड वगैरह नहीं देने का है। विंटर के सीजन में वो ठीक है, लेकिन अभी जो है प्लेन कांगनी दाना देना है और फ्रेश वाटर देना है। हफ्ते में एक दिन मल्टीविटामिन और एक दिन जो लिप 52 वो दे सकते हैं। और जो मार्केट में अभी गर्मी के सीजन में बहुत पुदीना पत्ता मिलता है, पुदीना का पत्ता आप लोगों को शायद पता होगा। तो पुदीना पत्ता कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने बर्ड्स को देने के लिए। हो सके तो हफ्ते में 2-3 दिन भी दीजिए, क्योंकि पुदीना पत्ता जो है बहुत ही अच्छा है हमारे बर्ड्स के लिए। और बर्ड्स का जो बॉडी है उनको कोल्ड रखता है, मतलब कि ठंडा रखता है गर्मी के सीजन में। ये बहुत ही अच्छा है, और ये डीवार्मिंग का भी एक मेडिसिन है नेचुरली। तो ये आप दे सकते हैं गर्मी के टाइम। बहुत सारे फ्रेंड्स ने जो यूज करते हैं, ज़्यादातर मैंने देखा है जो ग्लूकॉन डी होता है उसको डायरेक्ट बर्ड्स के लिए यूज करते हैं। लेकिन मैं तो कहूँगा ग्लूकॉन डी जो है उसको डायरेक्ट मत यूज कीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग सजेशन देते हैं ऐसा गर्मी में ग्लूकॉन डी देना है बर्ड्स को। कोशिश करें जो ग्लूकॉन डी है उनको नहीं देना है, तो नहीं देंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि ग्लूकॉन डी में डायरेक्ट ग्लूकोज रहता है जो कि बर्ड्स के लिए बहुत ही हानिकारक है। जैसे कि हमारे लिए पॉइजन होता है, वैसे ही बर्ड्स के लिए ग्लूकॉन डी होता है। तो मेरा रिक्वेस्ट आप सभी से, ग्लूकॉन डी मत यूज कीजिएगा गर्मी के टाइम। आप अगर देना चाहे तो पानी के साथ ORS, O2 सिरप, ऐसे बहुत कुछ मिलता है तो वो दे सकते हैं। लेकिन जो ग्लूकॉन डी है उनको मत देना, क्योंकि ये सही नहीं है बर्ड्स के लिए। और जो लोग ग्रीन वेजिटेबल दे रहे हैं अपने बर्ड्स को, तो ग्रीन वेजिटेबल आप दे सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं, हफ्ते में 1-2 दिन दे सकते हैं। और ऐसे करके हमारा जो बर्ड्स है, हम ऐसे ट्रीटमेंट करें तो हमारा जो बर्ड्स है बहुत ही अच्छा रहेगा, हीट स्ट्रोक वगैरह कम होगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है या फिर थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिला हुआ है तो आप लोग ज़रूर ये वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, और अपने जो सर फ्रेंड्स हैं उनको भी शेयर कीजिएगा, क्योंकि उनका भी काम में आ जाए, उनका जो बर्ड्स है वो भी अच्छा रहे। और आप अगर मेरे चैनल में नए हैं तो मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, और सब्सक्राइब करने के बाद उसका बगल में एक बेल आइकन भी आपका हो जाएगा, उसको भी दबा देना, क्योंकि मैं जब भी कोई नया वीडियो यूट्यूब में अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन डायरेक्टली आपका मोबाइल या कंप्यूटर तक पहुँच जाएगा, और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे। तो आज के लिए वीडियो यहीं तक, फिर मिलेंगे किसी नया टिप के साथ नया वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, हैव ए नाइस डे।